अरे ओए, 3 देर से मना करा था ना मोमोज का ठेला यहाँ मत लगाइयो। तो क्या प्रॉब्लम है? क्यों लगा रखी तूने मोमोज की रेडी? हाँ भाई, तेरे को बड़ी दिक्कत हो रही है, तेरे बाप की रोड है के? चलिए ऐसे। तो भाई तुम कौन हो? बताओ कौन हूँ मैं? ऊपर कूद का तो मर ही जाएगा। निकल चल ऐसे। चल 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 चल। भैया आप प्लेट चिकन मोमोज लगा देना। जी भैया अभी देता हूँ, ये लीजिए भैया। ठीक है भैया। पैसे कितने हो गए? अरे भैया आपसे कैसे पैसे ले सकता हूँ, आपने तो मेरी हेल्प करी है। ठीक है भाई, कोई नहीं, चलता हूँ। हाँ भाई हो गया? हाँ भाई हो गए। गरम तो है ना? अरे फुल गरम भाई। चला बैठ। चल हो गया। ठीक है भैया। पागल, मेरे पैसे लेके पॉकेट क्यों ना लगा दिया यार।